सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप सब बड़े अंगड़े मस्त होंगे। आज का मेरा टारगेट है, कल वाली वीडियो मैंने जो साइकिल बताई थी उसको मैं खोल रहा हूँ, तो आज उसको मैं वापस जोड़ने वाला हूँ। तो वो वाली वीडियो नहीं देखी होगी आपने, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ, तो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा देखेगा वीडियो। तो चले हम शुरू करते हैं।
तो फाइनली गाइस ये रही मेरी वीडियो, और वीडियो में आपने पूरा देखा होगा मैंने कैसे ठीक किया साइकिल और उसके पार्ट्स कैसे जोड़े हैं। तो आपको वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करें, ऐसे हमारी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।